इमाम ने फरमाया सही बुखारी की हदीस है सहल बिन है। एक मौके पर आपने फरमाया जन्नत कहा मैं और यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में ऐसे होंगे जैसे ये दो उंगलियां हैं वो अशार बिलवस्ता व सबाबा ये दो उंगलियां उठा के आपने इशारा किया अब आप अंदाजा लगाइए कि इन दो उंगलियों के बीच में और कोई फासला है किसी तीसरी चीज का यहाँ जन्नत की जमानत भी दे दी और जन्नत की जमानत भी इस अंदाज से दी कि यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में मेरे इंतहाई करीब होगा फिर ने फरमाया अबू अल्लाह तो उनकी रिवायत है बेहतरीन घर वो है सबसे अच्छा घर वो है जिसमें एक यतीम हो और उस यतीम के साथ हुसन सलूक का मामला किया जा रहा हो और मुसलमानों में बदतरीन घर वो है जहां कोई यतीम बच्चा हो और उसके साथ ज्यादती की जा रही हो पढ़िए जरा हदीस की किताब सुनन इबन माजा को फिर इमामबिया सल्लाम ने फरमाया जिसने यतीम के सर पर शफकत का हाथ रखा उसके हाथ के नीचे जितने बाल आएंगे उन बालों के बराबर अल्लाह रबुल्जत इस शख्स को नेकियां आता फरमाएंगे कुछ खिलाया नहीं है कुछ दिया नहीं है मैं एहसास बता रहा हूँ एक बच्चे के सर पर शफकत के साथ हाथ फेरना इस एहसास को जाहिर करना है कि तुम्हारी हालत हमारे दिलों को तोड़ रही है हम तुम्हारे साथ शफकत और नरमी और मवदत और लुत्फ वाला मामला करते हैं तो इमाम अहमद बिन हम्बल राम ने अपनी मुस्त अहमद बिन हम्बल में और इमाम तबरानी ने मौजा में कबीर तबरानी में यह हदीस जिक्र की है कि उस यतीम के सर पर शफकत का हाथ रखने वाला इसके हाथ के नीचे जितने बाल आएंगे उन बालों के बराबर अल्लाह उसे की आता फरमाएंगे